दोस्तों ये चिड़िया ऊपर छज्जे पर बैठी हुई थी और अचानक नीचे गिर गई बड़ी तेज़ और इसके पैरों में लग गई काफ़ी चोट लगी, जो कि ये बैठ भी नहीं पा रही और ना ही उड़ पा रही। और मैंने इसको नहलाया भी, मैंने कहा ताकि थोड़ा सा इसको अच्छा फील हो। और फिर मैंने इसको पानी भी पिलाया 2-3 बारी, लेकिन इसने पानी पहली बार में थोड़ा सा पिया, उसके बाद उसने पानी भी नहीं पिया। तो भाई साथियों, अगर कभी भी किसी की भी इस तरह से पक्षियों की सेवा करने का मौका मिले तो प्लीज़ आप ज़रूर कीजिएगा। ये एक बहुत ही अच्छा और पुण्य का काम होता है। और ये उड़ने की कोशिश कर रही थी, और ये देखिए तो भाई चैनल पे तो लाइक से सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।